कुर्बानी के बड़े जानवर में सात से कम या ज्यादा हिस्से करने का हुक्म अगर कुर्बानी के जानवर में सात से कम हिस्से हों तो क्या इसके सात हिस्से किए जाएंगे या पांच हिस्सों पर बराबर तकसीम किया जाएगा इस सवाल के जवाब में कुर्बानी के बड़े जानवर मसलन गाय बैल भैंस ऊट उन्थ या ऊटनी में एक से लेकर सात तक हिस्से किए जा सकते हैं लेकिन सात से ज्यादा हिस्से करना जायज़ नहीं है लिहाजा अगर बड़े जानवर में शुरा सात से कम हो यानी चार या पाँच हो, तो कोई हर्ज नहीं चाहे तो पाँच बराबर हिस्सों में तकसीम कर दें और चाहे तो बाद शुर के हिस्सा बढ़ाकर सात हिस्से पूरे कर लें मसलन पाँच में से दो शुरा के दो दो हिस्से और बाकी तीन का एक एक हिस्सा मुकर कर लें दोनों सूरतें जायज हैं सहाबा इक्राम अलहिम रिजवान के साथ एक मजलिस में तशरीफ फरमा थे एक औरत आई और कहा यारसूल्लाह आप जहाँ चाहें मेरी शादी कर दें एक गरीब कुमारे साहबी वहाँ मौजूद थे उन्होंने कहा यार ला। इसकी शादी आप मुझसे कर दीजिए रूस व तुम्हारे पास इसे हक महर देने के लिए कुछ है उसने कहा मेरे पास कुछ नहीं है आप सल सल्लाम ने फरमाया कि जाओ अगर लोहे की अंगूठी ही मिल जाए तो ले आना हम वही हक महर बनाकर इसका निकात तुझसे कर देंगे वो सहाबी अपने घर गया मगर गुरबत का आलम यह था कि घर से लोहे की एक अंगूठी भी ना मिली उसने कहा कि की वसल्लम मेरे पास एक चादर है इसमें से आदि में हक महर में इसे देता हूँ और आदि खुद रख लेता हूँ रसुल्लाम ने फरमाया वो आदि ना आपके किसी काम आएगी और ना इसके काम आएगी वो खामोशी से एक तरफ होकर बैठ गया थोड़ी देर बैठा रहा मगर उठ कर जाने लगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इसे बुलाया और पूछा तुम्हें कुरान में से कुछ याद है उसने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मुझे फला फलातें याद हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इन सूरतों के इवज़ तुम्हारा निकाह इससे कर दिया यानी वह सूरतें तुम इसे याद करवा देना इस हदीस से अंदाजा लगाया जा सकता है कि दौरे नबूवत में सहाबा इकराम अलैहिम रिजवान की गुर्बत का क्या आलम था एक सहाबी के पास हक महर देने के लिए जो के फर्ज था एक लोहे की अंगूठी भी नहीं थी चांदी और सोना तो दूर रहा कुतबे अहदीस में ऐसे गुर्बत के बेशुमार वाक़ मिलते हैं अब आइए असल मसले की तरफ जैसे ही ओकदा का आखिरी अशरा इख्ताम पजीर होने और जुल हज का चांद नजर आने को होता है कई समाजी मसल मबलग और वाज वाज सोशल मीडिया पर इंसानी हमदर्दी की तबलीग शुरू कर देते हैं कहीं कुर्बानी की बजाय किसी की बेटी के हाथ पीले करने में मानत की तरगीब दी जाती है तो कभी किसी बेरोजगार और कम वसायल रखने वाले की माली मदद के लिए अपील की जाती है तो कभी महलक बीमारी में मुबतला किसी शख्स के इलाज के लिए उबारा जाता है और साथ ही अपना नुकता नज़र और जाती राय भी मुसलत करने की कोशिश की जाती है कि काश कोई फतवा दे कि दो लाख की कुर्बानी ना की जाए किसी की बेटी ब्याह दी जाए काश कोई नसीहत काम आ जाए सत्तर हजार का बकरा खरीदने की बजाय किसी मुस्तक की मदद कर दी जाए काश किसी बीमार का इलाज कर दिया जाए किसी कर्जदार का कर्ज अदा कर दिया जाए ये सारी बातें अपनी जगह पर खैर खवाही और इंसानी हमदर्दी की हैं। यकीनन ये काम हंगामी बुनियादों पर करने वाले हैं लेकिन ये सारे काम ईद कुर्बान के मौका पर ही क्यों याद आते हैं क्या सारा साल कोई बीमार नहीं होता क्या साल भर बेटियाँ मेहंदी के इंतजार में नहीं रहती क्या रोजगार पूरा साल मसला नहीं बनता क्या भूख सारा साल रक्स में नहीं रहती तो फिर ये सोशल मीडिया और वाली अपने मखसूस एजेंडे और मकासद के लिए हज और कुर्बानी के अयाम में ही क्यों मुतहरिक होते हैं हालांकि उम्र और हज और कुर्बानी तीनों ऐसे अमल हैं जो किसी मुस्तहिक का हक नहीं छीनते यानी जुकत के पैसों से उमरा होता है ना हज ना कुर्बानी इसी तरह उशर की रकम इन तीनों मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकती इसी तरह कर्जदार पर कुर्बानी के लिए जबर नहीं वसाइल न रखने वाले को कर्ज़ लेकर कुर्बानी के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता जब कुर्बानी की फर्जियत इतने ज्यादा माशी पहलों को मद्देनजर रखती है और किसी का हक छीनने की नौबत ही नहीं आने देती तो फिर इंसानी हमदर्दी की आड़ में शायर इस्लाम पर तान करना कहाँ का इंसाफ है दीन से बाजार इस्लामी दुश्मन लिबरल तबका जहर आलूद नश्तर चलाने के बहाने ढूंढता रहता है कभी इंसानी हमदर्दी की आड़ लेकर तो कभी हैवानी हमदर्दी को ढाल बनाकर अपने मजमूम मकासद के लिए शार इस्लाम पर तान करता है क्या हम नहीं जानते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु रसूल वसल्लम ने मदीना में दस साल गुजारे और हर साल आपने कुर्बानी की हती के एक साल सौ ऊँट नहर किए मगर आप वसल्लम ने इन दस सालों में कभी ये नहीं कहा कि इस साल हम कुर्बानी नहीं करेंगे बल्कि कुर्बानी का पैसा नौजवान लड़कों और लड़कियों की शादी पर खर्च करेंगे अगर कुर्बानी के जानवर ज़िबा करने की बजाय नौजवान लड़कों और लड़कियों की शादी पर पैसा खर्च करना कुर्बानी से अफजल होता नबी करीम सलम जरूर इसका हुक्म देते मगर आपने तो शादी की इस्तात ना रखने वालों ऐसी फरमाया नौजवानों की जमात तुम में से जो शादी की इस्तात रखता है वो शादी कर ले और जो इस्तात नहीं रखता वो रोजे रखे इसलिए कि ये रोजा इसके लिए गुनाहों ऐसी बचने की डाल साबित होगा बहुत से जानवरों के हमदर्द जब कभी अपना राग अलापना शुरू कर दे तो बस इनसे इतना पूछिए कि उस वक्त इनकी जबानों पर किफल क्यों लग जाते हैं जब स्पेन में छुरी और नेजों से हजारों बैल हलाक किए जाते हैं और वो इस अजियतनाक अमल को कहते हैं ये तो खेल है और जब डेनमार्क में हर साल सैकड़ों अफराद हजारों डालफिन को कतल कर देते हैं यहां तक के समुद्र का रंग सुर्ख हो जाता है तो वो कहते हैं ये एक त्यौहार है और जब यहूदियों का एक ग्रोह हजारों मुर्गियों को पत्थरों पर मारकर अजियतनाक मौत देता है और वो कहते हैं इनके अपने अकीदे के मुताबिक इसी तरह इनके गुना माफ हो जाते हैं और वो कहते हैं कि अकीदा ही मजहब है और जब ईसाई भारतीय परिंदों को ज़िबा करते हैं नए साल के दिन और इसको वो अपना मकबूल खाना कहते हैं लेकिन जब मुसलमान अल्लाह सुबहान तला की अतात में किसी जानवर को कुर्बान करते हैं और इसमें इतना एहतियात बरतते हैं छुरी तेज हो जानवर को चारा पानी डाला गया हो और ज़िबा के वक्त कोई और जानवर भी सामने ना हो और फिर सबसे बढ़कर इनका गोश्त मसाकीन में भी तकसीम हो तो इन यहूदों और और कुफार और इनके टुकड़ों पर पलने वाले शाह से ज्यादा शाह के वफादारों का फितना सोशल मीडिया पर नमूदार होता है ये कहते हैं कि कुर्बानी से बेहतर है ये रकम फलाही कामों को दी जाए याद रखें कि इस्लाम दीने हक है और हक से शैतानों को तकलीफ होती है इनका मकसद जानवरों या गरीबों की हमायत नहीं बल्कि शायर इस्लाम की तहकीर होता है इनके दिलों में शायर इस्लाम का बुगज और नफ़रत कूट कूट कर बड़ा होता है कुर्बानी एक अजीम अमल है जो अल्लाह तला के कुरब का जरिया है व शुबहा से बचने और अल्लाह के दिए हुए माल में से अल्लाह की राह में जानवर जिबा कीजिए लोगों की फजूल बातों पर ध्यान मत दें क्या ये काफ़ी नहीं कि ये अल्लाह का हुक्म है अल्लाह का हुक्म है जिससे बढ़कर कोई मेहरबान नहीं जो खालिक व मालिक है सब इसी ने बनाया है वो सब जानता है कि कब क्या क्यों और कैसे करना है और ये इंतहाई जरूरी है कि जानवर की खरीदारी करते हुए मुनासब रकम में मुनासब जानवर खरीदें, अपने अमल को रियाकारी से बचाएं, कीमतें खरीद का तस्करा अपने करीबी लोगों से भी करने से इजनाब करें इसी में खैर और भलाई है कुर्बानी के तो हर पहलू में खैर है रजाए इलाही के लिए खलूस व तकवा दरकार है क्योंकि अल्लाह को खून और गोश्त नहीं पहुँचता बस इबन आदम का तकवा चाहिए होता है इसी तरह समाजी खदमत में भी कुर्बानी में बदरजा उत्तम है क्योंकि कई ऐसे लोग होते हैं जो साला साल साल गोश्त और अच्छे खाने को तरस जाते हैं इसी तरह कुर्बानी की खालों की रकम भी खदमत इंसानी के लिए खर्च होती है इसलिए मजहबी मामल में टांग अड़ाने की बजाय हिमत व दानश का मुजाहरा करना चाहिए और दरीदा जहनी की बजाय शायरे इस्लाम का एहतराम करना चाहिए अल्लाह हमारे दिलों और चेहरों को अपनी तरफ मोड़ ले और हमारा हर कदम हर फेल खालस अपने लिए कर ले